तो आज हार्ले डेविडसन 750 में हम लोग एग्जॉस्ट लगाने वाले हैं। तो देख लो इसका अभी जो है साइलेंसर है स्टॉक साइलेंसर, तो उसका भी साउंड हम लोग आप लोगों को सुना देंगे। और जो वाला इसका साइलेंसर लगाएंगे वो भी आप लोगों को फुल डिटेल्स वीडियो में दिखा देंगे, कैसा साउंड है कैसा है पूरा आप लोगों को दिखा देंगे। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखो, तभी स्टॉक का साइलेंसर का आवाज़ आप लोग पहले सुन लो। तो ये था स्टॉक साइलेंसर का साउंड। अभी स्टॉक साइलेंसर हम लोग खोल देंगे, तो इसका पूरा वीडियो सिनेमैटिक शॉट में देखो। Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps. Et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois. Aucun cabron ne m'a touché, à part toi, caballero. Personne ne m'a touché. La cocaïne. तो अभी ये वाला हार्ले का अभी स्टॉक साइलेंसर खोल के ये वाला छोटा कैन हम लोग फिटिंग करेंगे इसका साइलेंसर का यहाँ पे। तब पूरा वीडियो देखो। तो हार्ले का पूरा स्टॉक साइलेंसर हमने खोल लिया। ये देखो इसका कितना बड़ा स्टॉक साइलेंसर। तभी ये हटा के वो वाला छोटा कैन लगेगा। तो ये देख सकते हो यहाँ पे कोई साइलेंसर नहीं। तो अभी ऐसे साइलेंसर खोला हालत में एक बार इसको स्टार्ट करके देखेंगे कैसा साउंड होता है। तो अभी हम लोग इसमें बेंस इंच का साइलेंसर लगाएंगे। इसका दाम है 55,000 रुपया इसका दाम है। तो चलो देखो वीडियो। Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps. Et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois. Aucun cabron ne m'a touché, à part toi, caballero. Personne ne m'a touché. La cocaïne a pris ma femme. Je suis une clandestine à Miami. La cocaïne अभी इस वीडियो का मेन टॉपिक एक बात हम बोलना चाहते हैं। ये जो साइलेंसर हम लगा रहे हैं ये मासूम भाई दिल्ली से कुरियर करके भेजा है ये वाला साइलेंसर। तो मासूम भाई को बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी इस साइलेंसर जो लगा है इसका साउंड आप लोग पूरा सुनो। বন্ধ করলি কেন? तो यही था मेरा साइलेंसर लगाने का फुल वीडियो। तो जो भाई लोग देख रहे हो एक तो लाइक करके एक तो सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन वाला घंटा दबा दो ऐसे ही वीडियो फास्ट में मिलने के लिए। तो जो भाई लोग मासूम भाई को पहचानते हो एक तो लाइक करना। मासूम भाई ये वीडियो देख रहे हो तो आपको बहुत बहुत थैंक्स। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।